जयपुर समेत राजस्थान के कई शहरों में इन दिनों छोटे बच्चों में लंबे समय तक खांसी, जुकाम और बुखार रहने की शिकायतें तेजी से बढ़ रही हैं। सामान्य वायरल इन्फेक्शन में मरीज 4 से 6 दिन में ठीक हो जाते हैं, लेकिन इन दिनों कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी खांसी, जुकाम की दिक्कत 10 से 15 दिन में भी ठीक नहीं हो पा रही। डॉक्टरों की माने तो अगर ऐसी स्थिति में बच्चे कोरोना की चपेट में आते हैं तो घातक हो सकता है। राजस्थान में बच्चों के सबसे बड़े हॉस्पिटल जयपुर के JK लॉन में इन दिनों हर रोज खांसी, जुकाम, बुखार के मरीज आ रहे हैं। इनमें से 5 से 7% बच्चे ऐसे हैं जिनकी सीवियरिटी ज्यादा होने पर उन्हें एडमिट करना पड़ रहा है। JK लॉन हॉस्पिटल की सुपरिटेंडेंट और SMS मेडिकल कॉलेज के पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट के प्रोफेसर डॉक्टर RK गुप्ता ने बताया कि बच्चों में ज्यादातर मामले इन दिनों टाइफाइड, यूरिन इन्फेक्शन, मलेरिया और चेस्ट इन्फेक्शन के आ रहे हैं। चेस्ट इन्फेक्शन में ज्यादातर बच्चों को एडमिट किया जा रहा है। जिन बच्चों की टेस्टिंग में ये बीमारी डिटेक्ट नहीं हो रही है उनमें पर्ट्यूसिस, रेस्पिरेटरी सिंकाइटिल वायरस और राइनो वायरस के केस होने की संभावना है।